या तुम डिकोडिंग वाइटी और ट्यूब सेंसिंग का बैकग्राउंड म्यूजिक ढूंढ रहे हो तो अभी ढूंढना बंद करो, क्योंकि मैं आपको देने वाला हूँ 1000 से भी ज़्यादा बैकग्राउंड म्यूजिक, वो भी फ्री में। लेकिन उससे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ये सारे साउंड इफेक्ट मिलेगी आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे, और मैंने टेलीग्राम चैनल का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है।